क्या आपने कभी ब्लैक होल की असली आवाज सुनी है? नासा ने स्पेस की सबसे गहरी मिस्ट्री की आवाज ढूंढ निकाली है, जो सुनने में बहुत ही अजीब और हैरान कर देने वाली है। नासा ने ब्लैक होल से निकलने वाली एक्सरे वेव्स को कैप्चर किया और उन्हें नोटिफिकेशन टेक्नोलॉजी के जरिए सुनने लायक आवाज में बदल दिया। ये उन वाइब्रेशन का डाटा है जो स्पेस में मौजूद थी। इसे तैयार करने के लिए नासा ने बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज किया है। तो अपना हेडफोन लगाइए और ध्यान से सुनिए और एसी फैक्ट 77 को भी सब्सक्राइब करें। ये रही वो आवाज।